जय हिंद साथियों। आजकल सोशल मीडिया पे बड़ी धूम मची हुई है, धड़ाधड़ विस्फोटक का पड़ा है कि भाई एथेनॉल एथेनॉल एथेनॉल। इंस्टा पे जाओ एथेनॉल से रिलेटेड वीडियो, फेसबुक को खोलो तो एथेनॉल रिलेटेड वीडियो, पोस्ट, क्लिप्स और मीम्स। यूट्यूब को खोलो तो वहां पे एथेनॉल, गूगल को खोलो तो वहां पे एथेनॉल। क्या है मसला एथेनॉल में इतना बड़ा कि हाहाकार मची पड़ी है पूरे देश के अंदर। वो एथेनॉल से क्या क्या क्राइसिस आने वाले हैं इंडिया के अंदर, क्या एथेनॉल की वजह से मोटर इंश्योरेंस कंपनी का कोई बड़ा फैसला हुआ है या फिर खाली अफवाहें हैं ये भाई आपका क्लेम रिजेक्ट कर दिया जाएगा एथेनॉल की वजह से। उसको ये किस हद तक सही है, किस हद तक गलत है, क्योंकि मेरा ये काम है मोटर इंश्योरेंस या मोटर क्लेम से रिलेटेड आपको अपडेट देना। उसी से रिलेटेड आज की इस वीडियो में बात होगी कि एथेनॉल का इफेक्ट मोटर क्लेम पे कहां पड़ा है या फिर खाली अफवाहें हैं मोटर क्लेम इसमें रिजेक्ट किया जाएगा, डिनाई किया जाएगा, खाली अफवाहें बना रहे हैं लोग, या वाकई सच है ये कि एथेनॉल की वजह से इस क्लेम को रिजेक्ट कर दिया जाएगा, और किया जाएगा तो किस कंडीशन में किया जाएगा। तो ये सारी डिटेल आज की इस वीडियो में आपको मिलने वाली है, इसलिए वीडियो पे बिना स्किप किए आपको लास्ट तक देखना है। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट है आज का ये वीडियो आप सबके लिए। अगर आपने वीडियो स्किप कर दिया तो अब एक बहुत बड़ी जानकारी से वंचित रह जाएंगे और क्लेम के टाइम पे रोते फिरोगे आप। तो भाई एथेनॉल की वजह से भारत के अंदर, इंडिया के अंदर कौन कौन से क्राइसिस आने वाले हैं ये तो मैं आपको शायद न बता पाऊं। जैसा कि जनरली हम जानते हैं कि भारत के कुछ स्टेट्स में तो पानी की बहुत बड़ी समस्या है, पानी का लेवल और स्तर निचला होता जा रहा है, घटता जा रहा है। अब ये एथेनॉल जो बन रहा है, गूगल कर लो आप, कितने लीटर एथेनॉल बनाने के लिए कितने लीटर पानी की जरूरत पड़ती है, सब पता लग जाएगा आपको। बहरहाल अपना वो टॉपिक नहीं है, वो तो जो एक्सप्लेन करेगा वो उसका जो एक्सपर्ट है वो एक्सप्लेन करेगा। मेरी ये समझ में आया, मैंने बोला। मेरा टॉपिक जो है और मेरा जो मुद्दा है वो ये है कि एथेनॉल से मोटर इंश्योरेंस कंपनी में क्या बदलाव आया है और क्या फर्क पड़ेगा उन कार मालिक को, उन गाड़ी मालिकों को, गाड़ियों का एक्सीडेंट होने पे क्लेम लेते हैं। क्या वाकई एथेनॉल से कोई क्लेम लेने का कोई कॉम्बिनेशन है, कोई कॉन्टेक्ट है या नहीं। तो मैं आपकी जानकारी के लिए बताता चलूं भाई, 2011 से लेकर के और 2025 तक की शायद जितनी भी गाड़ियां हैं वो 100% एथेनॉल को सपोर्ट उनके इंजन नहीं करते। ये बात तो क्लियर है और ये बात सब जानते हैं, ये किसी से पूछने की जरूरत नहीं है। जैसा कि वीडियोस वगैरह मैंने भी देखे हैं कि गडकरी जी कह रहे हैं कि सब ये बकवास है, बेकार की बात है। भाई वो बड़े लोग, उनको ज्यादा पता होगा, वो बना रहे हैं इसको और उनका बिजनेस है, धंधा है, उन्हें पता होगा। मेरा जो बिजनेस है, मेरा जो धंधा है, मैं वो आपको बता रहा हूं। तो आप ये जान लो मेरे भाई कि इंश्योरेंस कंपनी पहले से ही जो है लगी पड़ी है, किसी भी तरह का कोई क्लेम आ जाता है कि उसको कोई छोटा सा मौका मिल जाए जिससे कि वो गाड़ी के क्लेम को डिनाई कर दे, रिजेक्ट कर दे। हमेशा इंश्योरेंस कंपनी कोई ना कोई बहाना ढूंढने की तलाश में रहती है। इसी वजह से 3-3 महीने, 4-4 महीने, 6-6 महीने, साल भर तक क्लेम को लटका देते हैं, इंश्योर्ड पर्सन को घुमाते रहते हैं लट्टू की तरह गोल गोल। और अब तो उन्हें रजिस्टर्ड, बिल्कुल एकदम लीगल पॉइंट मिल गया है एथेनॉल का, क्योंकि जो भी गाड़ी 11 से 25 तक की है, जो भी वैलिड है गाड़ियां, अब 11 से 25 लिए बता रहा हूं कि 15 साल फिटनेस रहती है गाड़ी की, जो प्राइवेट कारें होती हैं। अब मेरे पास तो 30 साल 25 साल पुरानी गाड़ी भी है तो मेरा क्या आलम होगा मैं तो बता रहा हूँ। बहरहाल उनके जो कैटलॉग मिलती है, गाड़ी की जो बुकलेट मिलती है, उस पर साफ साफ इंस्ट्रक्शन लिखे होते हैं कि गाड़ी का इंजन कौन सा फ्यूल, कौन सा मोबिल ये कैपेबल है उसको बर्दाश्त करने में, क्या क्षमता है इसकी, कौन से फ्यूल से किस टाइप के कितने डेंसिटी पावर होनी चाहिए, क्या वो सारी चीजें उसमें लिखी होती है, वो आप पढ़ लो। ये एविडेंस है इंश्योरेंस कंपनी के लिए कि अगर आपकी गाड़ी का इंजन सीज हो जाता है, तो अभी तक ये था कि हम अगर अलग से ईपी यानी कि इंजन प्रोटेक्शन कवर लेते हैं और गाड़ी के इंजन में कोई प्रॉब्लम आती है, इंपैक्ट में या किसी तरीके की, और इंजन सीज हो जाता है या पानी थोड़ा सा चला गया इंजन में, फ्लड आया और इंजन सीज हो गया, तो इंश्योरेंस कंपनी जो है इंजन कवर के अकॉर्डिंग उसको हमें पूरा इंजन का क्लेम पे करती है। लेकिन अब क्या करेगी वो, सीधे 99.99% अब मैं गारंटी दे रहा हूं ना, आपका क्लेम रिजेक्ट करेगी, डिनाई करेगी। हाँ भाई, इसमें कोई दो राय नहीं है। अभी तो सिर्फ और सिर्फ आईसीआईसीआई लोम्बार्ड का नाम आया है निकल के, और अभी आप 2 से 3 महीने रुक जाओ, क्योंकि गडकरी साहब ने एथेनॉल की 100% वाली फाइल पे तो साइन कर दिया और बता रहे हैं बहुत खुश हूं मैं, समझ रहे हो। मैं नहीं कह रहा हूं, मैं तो भाई जो जानता हूं, जो जानकारी है, मैं सिर्फ वो बता रहा हूं आपको। अब सारी इंश्योरेंस कंपनियां, जो भी 25, 26, 27 इंश्योरेंस कंपनी है इंडिया के अंदर, जो मोटर क्लेम का काम करती हैं, मोटर इंश्योरेंस रिन्यूअल करती हैं,
वो भाई सब के सब बेवकूफ थोड़ी ना है। जब आईसीआईसीआई लोम्बार्ड ने कह दिया भाई, तो बाकी भी सब कहेंगे। क्यों 2-3 लाख रुपए खर्च होगा भाई? इंजन को बनाने के लिए एक मामूली सा अल्टो वैगनार का इंजन, i10 सेंट्रो का इंजन, छोटी गाड़ियों को बता रहा हूं मैं, अगर आप इनका इंजन डालते हैं, दूसरा चेंज करते हैं, तो 50-60 हजार रुपए का खर्च हो जाता है, 60-70 हजार रुपए का ऐसे ही खर्च हो जाता है। अब बड़ी गाड़ी अंदाजा लगा लो, जो जिनसे ऊंचे मॉडल जैसे हैं वैसे उसकी कीमत बढ़ती जाएगी इंजन की। 10-10 लाख 20-20 लाख रुपए के भी खाली इंजन है। ऐसी भी गाड़ियां हैं 50-50 लाख 1-1 करोड़ रुपए के इंजन भी हैं गाड़ियों के। ऐसी भी गाड़ियां हैं जो 2025 से पहले की गाड़ियां हैं, बिल्कुल है। वो सबके सब खत्म। तो इंश्योरेंस कंपनी के सिर पे सींग तो है नहीं कि आईसीआईसीआई लोम्बार्ड ने मना कर दिया, बाकी इंश्योरेंस कंपनी कहेंगे नहीं भैया हम देंगे क्लेम, हम देंगे इसका। नहीं देंगे, नहीं देंगे। और आपके लिए, आपके भाई की ये मशवरा है, राय है, ये एडवाइस है कि अब जब भी अपना रिन्यूअल करवाओ इंश्योरेंस, जो चल रहा है वो तो ठीक है, वो चाहे मुझसे करवाओ या किसी भी एजेंट से या ब्रोकर से या किसी से भी करवाओ, जाके उससे लिखवा लो इंजन कवर लेने के बाद कि भाई अगर मेरी गाड़ी में क्लेम आता है और इंजन डैमेज होता है या इंजन सीज होता है फ्लड वगैरह में किसी तरीके से, और अगर मेरी गाड़ी को एथेनॉल बेस बना करके इंजन का क्लेम डिनाई किया तो इसके जिम्मेदार आप होगे। मैं आपसे पूरे इंजन का पैसा ले लूंगा। वो लिखवा लो उनसे, मैं तो ये कह रहा हूं आपसे, लिखवाओ उनसे। अगर भाई ये काम हर एक बंदा करने लगा ना पूरे भारत के अंदर, अंदाजा लगा लो कितनी गाड़ियां हैं लोगों के पास में। एक एक घर में 4-4, 5-5, 6-6 गाड़ी है, बाइक, कार और सब ये मिला करके। अगर सारे के सारे लोग ये करने लगे तो 2 मिनट में हवा टाइट हो जाएगी। लेकिन नहीं करना है, हम तो पागल हैं, बेवकूफ हैं। हमारे बच्चों का भविष्य, हमारा भविष्य, आने वाला जो फ्यूचर है हमारा, सब अंधे कुएं में ढकेला जा रहा है। हमें, हम खामोश है, कोई दिक्कत नहीं भाई, सब्र करो। हमारी तुम्हारी जिंदगी तो जो कट गई है, थोड़ी बहुत रह गई वो भी कट जाएगी, लेकिन हमारे तुम्हारे जो ये नस्लें आने वाली हैं, इनका क्या करोगे? ये एक एक दाने के लिए तरसेंगी, एक एक दाने के लिए। वो मॉल बंदा है, ठीक है। ये जो बड़े बड़े उद्योगपति, बिजनेसमैन, ये सिर्फ और सिर्फ पैसे वाले हैं। ये तो उठा के चले जाएंगे अपना झोला उठा के। जो फकीर आदमी बताते हैं अपने आप को सब, तो झोला उठाया चल देंगे। मैं और आप कहाँ जाओगे अपने परिवार को लेकर? इन्होंने तो इतना पैसा समेट लिया हम तुमसे कि ये दुनिया के किसी भी देश में जाकर रह लेंगे, इन्हें फर्क नहीं है। हम और आप क्या करोगे? अभी ये देख रहे क्राइसिस, फिर ये पानी का व्यापार होगा और बड़े लेवल पे, देखते जाओ। खैर वो अलग टॉपिक है, छोड़ो उसे। लेकिन दिल में आग लगी है, रुक नहीं मिल रहा, बोल जाते हैं। तो अगर आपको लग रहा है कि मेरी बात गलत है भाई, कमेंट करो, और लग रहा है सही है तब भी कमेंट करो, और अपनी राय बताओ मुझे कि मैं गलत कर रहा हूं कि सही कह रहा हूं। इंश्योरेंस कंपनी में आपको इंजन का क्लेम नहीं मिलेगा, मैं बता रहा हूं आपको, नोट कर लो मेरी बात आप। अभी लोम्बार्ड का नाम आया है, सारी कंपनियां धीरे धीरे कर देंगी, और आपकी पॉलिसी में लिखा होगा बारीक बारीक, कहीं आप इतना लंबा फर्रा 10-15 पेज निकल के आते हैं पॉलिसी में कि नहीं पढ़ पाओगे। तो इसलिए सबसे आसान तरीका है, जो भी पॉलिसी रिन्यूअल कर रहा है भाई, एक लेटर बना के दे, अपना लेटर हेड उस पर स्टैम्प करके दे, लिख के दे, पॉलिसी के ऊपर लिख के दे, मोहर मार उस पर कि अगर एथेनॉल को बेस बना करके इंजन का क्लेम चेक किया तो इंजन का सारा पैसा आप दोगे। ठीक है। अब मेरी बात से जितने लोग सहमत हैं तो एक लाइक करके वीडियो पे जरूर जाना, साथ ही अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। अगर चैनल पे पहली बार है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो अगर आपको चाहिए तो बेल आइकन वाला बटन दबा करके नोटिफिकेशन पे ऑल को सिलेक्ट कर देना। मेरा वीडियो आप भारत के किस कोने से देख रहे हैं या दुनिया के कौन से देश से देख रहे हैं, एक बार कमेंट करके आप अपनी जगह का नाम जरूर लिखें। आपको मोटर इंश्योरेंस रिन्यूअल या मोटर क्लेम से रिलेटेड आपकी कुछ भी क्यूरी है तो प्लीज डिस्क्रिप्शन में मैंने व्हाट्सएप का नंबर दे रखा है, वहां जाइए, डायरेक्ट व्हाट्सएप पे मुझसे कॉन्टैक्ट करिए। मैं पूरी कोशिश करूंगा आपकी क्यूरीज को सॉल्व करने की। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ में। दुआ में याद रखना। जय हिंद।